A very good afternoon to you all. Welcome back to Shita's Botanic. In our last class, we studied about competitive exclusion, where we discussed Gore's exclusion principle. We also studied about the competitive coexistence. Today, moving on to the next topic, we will be discussing about concept of niche, character displacement, and resource partitioning. First and foremost, for the today's lecture, we will be covering the concept of niche, but in the next video, we will be discussing about character displacement and resource partitioning as well. But because the concepts are correlated, so first we must know what is the niche concept, what is hypervolume niche, what is multi-factor niche, what are realized niche, fundamental niche, etc., etc. And then by clearing all the fundamentals of niche, then we can proceed to the next two topics, that is character displacement and resource partitioning. There is hypervolume niche, realized niche in the case of organisms and populations, where we discussed about the niche, that it is the role played by an organism in the habitat where it is present. So quickly, we revised what we did yesterday or in the back sessions, and now moving on to the today's topic, we have hypervolume niche and multi-factor niche. We will be studying the concept of niche, realized and fundamental niche, that is really helpful for your competitive exams as well as subjective front. This is a very important concept that comes with the diagrammatic questions or the theoretical questions in most of the entrance exams. So what is concept of niche? Firstly, for the niche, we must know what habitat is, because niche is all where around linked to habitat. So what is an habitat? It is an ecological or environmental area that is inhabited by a particular species and characterized by both physical and biological factors. So what is habitat? Ek aisa ecological ya fir environmental area jo kisi particular species ke dwara inhibit kiya jata ho and usko inhabit karne ke saath saath physical aur biological factors se bhi uski characterization ho. कहने का मतलब एबायोटिक, बायोटिक फैक्टर्स भी रोल प्ले करेंगे, टोपोग्राफी रोल प्ले करेगी, एडैफिक फैक्टर्स विल प्ले रोल, ह्यूमन बीइंग्स विल प्ले रोल, माइक्रोब्स, प्लांट्स, एनिमल्स, डिफरेंट टाइप्स ऑफ कम्युनिटीज एंड फैक्टर्स विल प्ले रोल इन द हैबिटेट एंड इट विल बी इनहैबिटेड बाय अ पर्टिकुलर स्पीसीज. हर एक पर्टिकुलर स्पीसीज का अलग हैबिटेट होता है. Lions cannot live in the habitat where dogs live. Dogs cannot live in the habitat where cat live. Cat cannot live in the habitat where elephant live. So just like that, ek particular species ek hi tarah ke habitat ko inhabit karega jo uske liye suitable hai. So that is known as habitat. Now what is niche? Joseph Grinnell in 1971 gave the unit of niche, that is the ultimate distributional unit. Joseph Grinnell ne 1971 mein bataya ki agar koi ultimate distributional unit present hai jisme species apne aap ko hold karte hain unke structure se aur unki instinctive jo internal limitations hoti hain unke hisab se, then that unit is known as niche. What is niche? Defined by Joseph Grinnell in 1971, he defined that niche is the ultimate distributional unit within which each species is held by its structure and instinctive limitations. Highly specialized habitat of species. Species ka bahut zyada specialized habitat. Like certain species of leaf miners live only in the upper photosynthetic layer of leaves of certain species of plants. Usko kya bolte hain? Microhabitat. Kya samjhe hum microhabitat se? K
किसी स्पीसीज का अगर बहुत ज्यादा ही स्पेशलाइज्ड हैबिटेट है, एग्जाम्पल के तौर पे लीफ माइनर्स होते हैं, दे आर द स्पीसीज जो कुछ ही सर्टेन स्पीसीज ऑफ प्लांट्स के जो लीफ की वो लेयर होती है जहां पे अपर साइड पे फोटोसिंथेसिस होता है, सिर्फ उसी पे प्रेजेंट होते हैं. लीफ माइनर्स लिव ओनली इन द अपर फोटोसिंथेटिक लेयर ऑफ लीव्स ऑफ सर्टेन स्पीसीज ऑफ प्लांट्स. सो इस तरह का कोई हाईली स्पेशलाइज्ड हैबिटेट किसी स्पीसीज का कहलाता है माइक्रो हैबिटेट. नाउ माइक्रो हैबिटेट कुड बी नोन एज माइक्रो एनवायरमेंट और माइक्रो क्लाइमेट जब वहां पे स्पेसिफिक एनवायरमेंटल वेरिएबल्स भी डिफाइंड हो जाएं. व्हेन द स्पेसिफिक एनवायरमेंटल वेरिएबल्स आर आल्सो डिफाइंड देन द माइक्रो हैबिटेट इज आल्सो नोन एज माइक्रो एनवायरमेंट और माइक्रो क्लाइमेट. ओके, इट इज आल्सो नोन एज माइक्रो एनवायरमेंट एंड माइक्रो क्लाइमेट व्हेन when the specific environmental variables are also defined for micro habitat. Environment ke variables ko bhi define kar diya agar to isi micro habitat ko bol diya jayega micro environment ya fir micro climate. Now what is spatial or habitat niche? It is related to physical space occupied by an organism. Ab baat aati hai कि नीश अलग अलग तरीके की होती है, जिसमें द फर्स्ट वन इज स्पेशियल और हैबिटेट नीश, जो कि मोस्ट कॉमन मोस्ट फंडामेंटल टाइप ऑफ नीश है. व्हाट इज दिस? इट इज रिलेटेड टू फिजिकल स्पेस ऑक्यूपाइड बाय ऑर्गेनिज्म. किसी ऑर्गेनिज्म के द्वारा उसका जो फिजिकल स्पेस ऑक्यूपाई किया जाता है, कहने का मतलब इफ द लॉयन इज living in den, तो den is his physical space. तो जिस जगह पे वो रह रहा है physically, that physical space occupied by an organism is known as spatial or habitat niche. For example, distribution of 7 species of millipedes in forest floor of a maple oak forest. मिलीपीड के 7 स्पीसीज डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं फॉरेस्ट फ्लोर पे, कहां? मैपल ऑक फॉरेस्ट में. सो दिस इज टाइप ऑफ स्पेशल और हैबिटेट नीश. देन व्हाट इज ट्रॉपिक नीश? ट्रॉपिक नीश, इन दिस केस 2 स्पीसीज लिव इन द सेम हैबिटेट बट दे ऑक्यूपाई डिफरेंट ट्रॉपिक नीश बिकॉज ऑफ डिफरेंस इन फूड हैबिटेट्स. बच्चे दिस इज ट्रॉफिक मार्केट, दिस इज ट्रॉफिक. द वर्ड इज ट्रॉफिक, इट इज नॉट ट्रॉपिक. बाय मिस्टेकनली इट हैज बीन रिटन एज ट्रॉपिक इन द हेडिंग यहां पे, बट इट इज नॉट ट्रॉपिक, इट इज ट्रॉफिक. व्हाट इज द डिफरेंस? यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट द टर्म ट्रॉपिकल और ट्रॉपिक एज वेल एज ट्रॉफिक. So, उन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है? जब बात हम ट्रॉफिक की करते हैं, देन ट्रॉफिक का मतलब है फूड से रिलेटेड. व्हेन यू टॉक अबाउट ट्रॉफिक, देन इट इज रिलेटेड टू द फूड. व्हेन वी टॉक अबाउट द ट्रॉफिक, देन वी टॉक अबाउट ट्रॉपिक, देन उसका मतलब है कि आप बात कर रहे हैं रिलेटेड टू द ज्योग्राफी. कहने का मतलब जियोट्रॉपिज्म होता है. जियोट्रॉपिज्म मतलब टुवर्ड्स द अर्थ. जियोट्रॉपिज्म इज प्रेजेंट इन रूट्स देन टुवर्ड्स द अर्थ. तो ट्रॉपिक का मतलब है कि किसी टेरेस्ट्रियल लैटिट्यूड की अगर बात हो रही है देन दैट इज ट्रॉपिक. लेकिन अगर फूड से रिलेटेड बात हो रही है देन द वर्ड शुड बी, द टर्म शुड बी ट्रॉफिक. तो ट्रॉफिक नीश क्या है? जहां पे एक ही हैबिटेट में दो तरह के स्पीसीज रहेंगे लेकिन वो डिफरेंट ट्रॉफिक नीश को ऑक्यूपाई करेंगे क्योंकि उनकी फूड हैबिट्स अलग अलग हैं. एग्जाम्पल इज फिंचेस ऑफ गैलापागोस आइलैंड्स इन अमेरिका दैट आई आल्सो टॉक्ड इन लाइक लास्ट क्लास वेयर आई टोल्ड दैट यू विल बी रीडिंग इट्स डिटेल इन द हायर क्लासेस बट फॉर द इंफॉर्मेशन
finches are a kind of birds and they are also known as Darwinian finches. So example is finches of Galapagos Islands in America. Unki food habits alag hain. Isi region se wo log unki jo beak ka style hai. Beak bhi unki alag alag tarike se form hui hai. Because some are woodpeckers, some are fruit eating, some are insect eating. Usi hisab se unki beak bhi modify ho gayi hai, adapt ho gayi hai. Jab aap evolution padhenge, adaptations padhenge, then you will get to know that what are finches. Theek hai? In the video where we will be talking about the adaptations under evolution, then we will be studying about what are Darwinian finches aur woh kis tarike se adapted hain. Example ke taur pe yahan aapko yaad karna hai ki trophic niche ki agar baat ho rahi hai, then the example is finches of Galapagos Islands in America. Kyunki un logon ko alag ट्रॉफिक नीश ऑक्यूपाई करनी पड़ती है क्योंकि उनके फूड हैबिट्स अलग अलग हैं. नाउ मल्टी फैक्टर एंड हार्पर वॉल्यूम नीश अ वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट टू अंडरस्टैंड नीश. व्हाट इज दैट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट? इट इज मल्टी फैक्टर और हाइपर वॉल्यूम नीश. अब ये क्या है? मान लो कि हमारे पास कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स की रेंज है जिन्हें हम मेजर कर रहे हैं over which a particular species can live and reproduce. For example, temperature है, water है, latitude है, humidity है. ये कुछ तरह के अलग अलग environmental factors हैं जिनके basis पे किसी particular species वहाँ रहता है उस तरह के habitat में and it also reproduce. जब J.E. Hutchinson, who was a scientist in 1965, जब उन्होंने मल्टी फैक्टर या हाइपर वॉल्यूम नीश की बात की तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने दो रेंज ले ली. वन इज टेम्परेचर, अनदर वन इज ह्यूमिडिटी. सो लेट अस कंसीडर दैट वी हैव सम रेंज ऑफ एनवायरमेंटल फैक्टर्स जिनकी रेंज की मेजरमेंट हम करेंगे ओवर विच. कौन सी रेंज? जिस पर कुछ पर्टिकुलर स्पीसीज रह सकें और रिप्रोड्यूस कर सकें उसको बोला जाएगा इट्स रेंज ऑफ टॉलरेंस. द रेंज आई एम टॉकिंग अबाउट जिसके बेसिस पे जो आपके ऑर्गेनिजम्स हैं, स्पीसीज हैं, कोई पर्टिकुलर स्पीसीज है वो रिप्रोड्यूस करे और रहे उसको बोलोगे आप रेंज ऑफ टॉलरेंस. दिस इज अ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, टॉलरेंस. ठीक है, तो जिस रेंज को आपने डिफाइन किया जहां पे कोई स्पीसीज रह पा रहा है और रिप्रोड्यूस कर पा रहा है वो उसकी रेंज ऑफ टॉलरेंस है क्योंकि उसको वो टॉलरेट कर पा रहा है इसीलिए वो वहां रह भी रहा है और रिप्रोड्यूस भी कर रहा है. सो दैट रेंज इज रेंज ऑफ टॉलरेंस. एंड यूज द ग्राफ टू प्लॉट दिस. उन्होंने क्या बोला? एनवायरमेंटल फैक्टर कंसिडर कर लो और उनको आप मान के चलो कि कुछ रेंज आपने उनकी ली जिसमें पर्टिकुलर स्पीसीज रह रहा है और रिप्रोड्यूस कर रहा है जो कि उसकी रेंज ऑफ टॉलरेंस है. ऑन उन एनवायरमेंटल फैक्टर्स को आप यूज करो ग्राफ प्लॉट करने के लिए. एंड बाय पुटिंग ऑन सेकंड एक्सिस ऑफ ग्राफ टेकन अनदर एनवायरमेंटल फैक्टर. ग्राफ के एक एक्सिस पे एक टेम्परेचर एनवायरमेंटल फैक्टर ले लिया, दैट वाज टेम्परेचर. ग्राफ के दूसरे एक्सिस पे एक्स पे अगर टेम्परेचर लिया तो वाई पे ह्यूमिडिटी ले लो. अगर वाई पे टेम्परेचर लिया तो एक्स पे ह्यूमिडिटी ले लो. ग्राफ बनाइए. द स्पेस दैट इज एनक्लोज्ड विल रिप्रेजेंट द नीश ऑफ स्पीसीज. अब इन दो एक्सेस के बीच का जो स्पेस होगा, ये जो रेंज ऑफ टॉलरेंस उनकी आई है डिफरेंट रेंजेस की दो एनवायरमेंटल फैक्टर्स पे, उस स्पेस को जो ऑक्यूपाई करेंगे स्पीसीज, दैट इज नोन एज देयर नीश. ऐसा उन्होंने बताया जे.ई. हटचिंसन ने. एंड दिस इज मल्टी फैक्टर और हाइपर वॉल्यूम नीश. If the effects of two variables or factors, that is temperature and humidity, are independent, the space would be 2D. उन्होंने बोला अगर ये जो दो factors या दो variables आपने लिए हैं अगर ये independent रहेंगे तो ये जो space है वो 2D बन जाएगा. But biologically दोनों factors independent नहीं होते. Of course, temperature और humidity की ही बात कर लो, दोनों एक दूसरे पर depend करते हैं. Thus the tolerance to higher temperature may be related with increase in relative humidity.
ऑफ कोर्स अगर टेम्परेचर ज्यादा होता है तो ह्यूमिडिटी भी ज्यादा होती है, तो अगर हायर टेम्परेचर के लिए टॉलरेंस है तो उसको आप रिलेट कर सकते हैं विद द इंक्रीज इन रिलेटिव ह्यूमिडिटी. तो जो आपकी नीश है वो ओवल शेप की आ जाएगी. अब मान लो कि किसी थर्ड फैक्टर जो कि प्रेशर है प्रेजेंट है, उसके लिए जो टॉलरेंस है वो बाकी के दो फैक्टर्स की इंट्रैक्शन से अफेक्ट हो रही है. पहले तो बात की हमने दो फैक्टर्स की, वो इंडिपेंडेंट नहीं थे हमें पता चल गया. अब कोई तीसरा फैक्टर भी ले लिया, फॉर एग्जाम्पल प्रेशर ले लिया, तो हमें पता चला कि वो फैक्टर भी उन बाकी पिछले दोनों फैक्टर्स की इंट्रैक्शन की वजह से इफेक्ट होता है. तो इस वे में हमारे पास तीन वेरिएबल आ जाएंगे और 3D वॉल्यूमेट्रिक फिगर को रिप्रेजेंट करने वाली नीच बन जाएगी. अगर ऐसे में एक फोर्थ वेरिएबल भी आ जाए then the space occupied will be hyper volume with four dimensions. अब आप समझ पाए, दो फैक्टर की बात करी तो बोला कि 2D space होगा दोनों अगर डिपेंडेंट नहीं होंगे तो, लेकिन पता चला कि दोनों इंडिपेंडेंट नहीं होते हैं, एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं, तो ओवल शेप की नीश आ गई. फिर कोई तीसरा फैक्टर लेके आए, वो उन दोनों फैक्टर्स की इंट्रैक्शन से अफेक्ट हो रहा है, तो हमारे पास 3D वॉल्यूमेट्रिक फिगर आ गया. इसी तरीके से कोई फोर्थ आप फैक्टर ले आए, वेरिएबल ले आए, तो स्पेस जो ऑक्यूपाई होगा उसका नाम दे दिया जाएगा हाइपर वॉल्यूम, क्योंकि बहुत सारी वॉल्यूम्स हो गई हैं, हाइपर वॉल्यूम विद फोर डायमेंशंस. और अगर इसी तरीके से एन नंबर ऑफ एनवायरमेंटल फैक्टर्स को लेते रहोगे तो एबायोटिक और बायोटिक हर तरीके के फैक्टर से पॉपुलेशन इफेक्ट होगी एंड द नीश इज एन डी हाइपर वॉल्यूम. N dimension hypervolume, this is a fundamental niche of species. Different factors की वजह से, जो अलग अलग तरीके से उनकी interaction से, उनकी dependency से, उन variables की वजह से जो niche बनेगी, that is N dimension hypervolume, also known as fundamental niche of species. When the fundamental niche of two species overlap them, जब कोई दो स्पीसीज की बनाओगे वही फंडामेंटल नीश और वो ओवरलैप करेगी तो दो स्पीसीज कम्पीट करेंगे. ऑफ कोर्स एक ही रोल प्ले करने वाला बंदा दूसरे वाले रोल प्ले वाले के साथ अगर ओवरलैप कर जाएगा तो उनके बीच में कंपटीशन होगा फिर रिसोर्सेज के लिए. ऑन द अदर हैंड द एक्चुअल स्मॉलर हाइपर वॉल्यूम, जो दूसरी स्मॉलर हाइपर वॉल्यूम है जो कि इंटरफेरेंस के टाइम पे या प्रेडेशन हो रही है दूसरे स्पीसीज की वजह से, उस वजह से जो एक्चुअल स्मॉलर हाइपर वॉल्यूम आएगी, दैट इज नोन एज रियलाइज्ड नीश. द शेयरिंग ऑफ नीश बिटवीन टू और मोर स्पीसीज इज कॉल्ड नीश ओवरलैप. ये जो नीश स्पेस दो से ज्यादा स्पीसीज के बीच में शेयरिंग हो रही है, दैट इज नोन एज नीश ओवरलैप. डू नॉट वरी, इट इज नॉट थ्योरेटिकल एट ऑल. आई हैव समथिंग फॉर यू जिससे आपको ये और बेटर समझ में आएगा. अभी के लिए वी आर अंडरस्टैंडिंग इट्स कंसेप्ट. Now we have niche width or breadth that describes the range of niche dimension occupied by a species or population. अब होती है niche width या breadth another term जो कि range of niche dimension को describe करती है जो किसी species or population के द्वारा occupy किया जाता है. ये जो area है ये suitable climate और available food resources जो कि किसी species के लिए appropriate हों और बहुत सारे other factors और इंटरस्पेसिफिक इंट्रैक्शंस की वजह से डिफाइन किया जाता है. नाउ सी द डायग्राम. यू हैव रिसोर्स वन दैट इज टेम्परेचर, लो टू हाई की तरफ जा रहे हैं ऑन द एक्स एक्सिस, एंड ऑन द वाई एक्सिस यू हैव द अनदर रिसोर्स टू दैट इज सोयल मॉइस्चर. ओके, यहां पे आपने रिसोर्स वन पे क्या लिया, यू हैव टेकन टेम्परेचर ऑन द एक्स एक्सिस, रिसोर्स टू इज सॉइल मॉइस्चर ऑन द वाई एक्सिस, लो से हाई की तरफ यू आर गोइंग. नाउ सी, आपने हाइपर वॉल्यूम नीश की बात करी, 4D फिगर, 4 वॉल्यूमेट्रिक फिगर आ गया. ये आपका ऐसे आएगा नीश वन की या स्पीसीज वन की अगर हम बात करें तो इस तरह का कुछ फिगर आ गया, राइट. उसके बाद जब नीश टू की बात आई तो उसके लिए अनदर फिगर आप बनाएंगे इसी स्पेस में. दिस इज फॉर नीश
2. Now, अब realize niche कौन सी हो गई जिसकी हमने बात की थी कि क्योंकि जब उनके बीच में competition हो जाएगा या predation की effects आ जाएंगे तो उस वजह से एक species की दूसरे species पे effect पड़ेगी और जिसकी वजह से उसका जो niche का space है वो कम हो जाएगा. That is actual small hyper volume, that is realized niche. Fine. एक्चुअल स्मॉल हाइपर वॉल्यूम क्योंकि दूसरे वाले के प्रेजेंस में पहले वाले का को इफेक्ट हो गया तो उसकी नीश का स्पेस कम हो गया, दैट इज रियलाइज नीश. ठीक है, अब जो स्पेस है ये वाला जहां पे ये ओवरलैप कर रहे हैं, दिस स्पेस वेयर दे आर ओवरलैपिंग विद ईच अदर, दिस स्पेस इज नोन एज एरिया वेयर फंडामेंटल नीशेज ओवरलैप. इसी स्पेस की बात हो रही थी जो कि ओवरलैपिंग की वजह से आएगा. ओके, नाउ दिस आई वाज टॉकिंग अबाउट कि नीश डायमेंशन है, रिसोर्स का वो यूज कर रहे हैं तो नीश ही डायमेंशन को आप कैसे डिफाइन करेंगे. कोई स्पीसीज एक्स है जो कि इस तरीके से उसका ग्राफ आ रहा है और स्पीसीज वाई है वो इस तरीके से स्पेस को ऑक्यूपाई कर रहा है, तो ये जो एरिया हो गया आपका बीच में जहां पे ये एक दूसरे को ओवरलैप कर रही हैं, दिस इज नीश ओवरलैप. और ये जो एक ही के लिए ग्राफ का जो कंप्लीट ब्रेड्थ आया है, दिस इज नोन एज नीश ब्रेड्थ. ओके, आई होप द थिंग्स आर क्लियर टू यू. वी आर डन विद दिस टॉपिक. इन अवर नेक्स्ट क्लास वी विल डील अबाउट कैरेक्टर डिस्प्लेसमेंट एंड रिसोर्स पार्टीशनिंग. थैंक यू फॉर वॉचिंग इशिताज बोटैनिक. कीप लाइकिंग, शेयरिंग एंड फॉलोइंग दिस चैनल. सब्सक्राइब एंड डू शेयर विद अदर्स एंड ऑल्सो कीप रिवाइजिंग द कंसेप्ट. इफ यू हैव एनी डाउट देन कमेंट डाउन एंड फॉलो द टेलीग्राम चैनल फॉर द रेगुलर अपडेट्स एंड कीप लर्निंग. थैंक यू.